बिल्ली दादाजी के लिए एक बड़ा तरबूज खरीद कर लाती है। दादाजी सारा तरबूज खाने लगते हैं, लेकिन बेचारी बिल्ली को एक बाइट भी नसीब नहीं होती। फिर दादाजी को भूख लगती है। वह बिल्ली से कहते हैं, मेरे लिए कुछ लाओ। बेचारी बिल्ली अपने दादाजी के लिए कहीं से पिज्जा चुरा कर ले आती है। भुक्खड़ दादाजी पूरा पिज्जा निगल जाते हैं और बिल्ली को खाने के लिए कुछ भी नहीं देते। लेकिन इस भुक्खड़ दादाजी का पेट फिर भी नहीं भरता। वह बिल्ली से कहते हैं, अब मेरे लिए बर्गर लाओ। अब बिल्ली को भी गुस्सा आने लगता है। वह बर्गर को मिर्ची से भर देती है। बिल्ली बर्गर को अपने सिर पर उठाकर जल्दी से दादाजी के पास ले जाती है। दादाजी जैसे ही इतना क्रिस्पी बर्गर देखते हैं तुरंत खा जाते हैं, लेकिन फिर मिर्च अपना काम दिखाती है। भुक्खड़ दादाजी का पेट खराब हो जाता है और वह दर्द से चिल्लाने लगते हैं। गुस्से में आकर दादाजी डंडा लेकर बिल्ली के पीछे भागते हैं, लेकिन बिल्ली भाग जाती है और रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।